नमस्कार दोस्तों, राजस्थान जीके स्टोर में आपका स्वागत है। आरपीसी एलडीसी परीक्षा 2013 से संबंधित जो न्यूज़ थी कि उसका जो रिज़ल्ट है दोबारा से जारी होने वाला है, उससे संबंधित जो जानकारी थी वो कल हमने वीडियो के माध्यम से आपको दे दी थी। आपने ये वाला वीडियो देखा होगा। आरपीसी एलडीसी 2013 दोबारा जारी होगा परिणाम। और इस वीडियो में हमने आपको इससे संबंधित कोई न्यूज़ का प्रूफ नहीं दिखाया था, लेकिन न्यूज़ 100% कन्फर्म थी। ये बात अब आपको भी इस बात का आपको भी अब पता चल गया होगा कि न्यूज़ एकदम सही थी। और इस वीडियो में हमने आपको बताया था जैसे ही हमारे पास इसके बारे में कोई प्रूफ मिलेगा तो हम इसकी जानकारी आपको दोबारा देंगे। और इसी वीडियो में हम आपको इसके बारे में जो न्यूज़ मुझे मिली है उसके संबंधित आपको जानकारी हम देने वाले हैं। और इसमें जो टाइपिंग टेस्ट है वो दोबारा होने वाला है। जिन विद्यार्थियों का इसमें मेरिट में जो चयन होगा उन विद्यार्थियों का ही केवल इसमें दोबारा जो उनका टाइपिंग टेस्ट होगा। तो सबसे पहले आपको इससे संबंधित जो न्यूज़ मिली है उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। हाई कोर्ट का आदेश, एलडीसी भर्ती 2013 का संशोधित परिणाम जारी किया जाए। हाई कोर्ट ने एलडीसी भर्ती 2013 के 7,500 से ज़्यादा पदों पर नियुक्ति के मामले में आरपीएससी का फेज प्रथम की लिखित परीक्षा का संशोधित परिणाम जारी करने का निर्देश दिया है। न्यायाधीश वीएस सिराधना ने यह अंतरिम निर्देश सोमवार को पूजा शर्मा व अन्य की याचिकाओं पर दिया। याचिकाओं में कहा गया कि आरपीएससी ने 26 जुलाई 2013 की विज्ञप्ति में एलडीसी के 7,538 पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे थे। प्रार्थियों ने परीक्षा में भाग लिया और फेज प्रथम की लिखित परीक्षा का परिणाम जनवरी 2017 को जारी हुआ। इसमें प्रार्थियों ने प्रश्न संख्या 65 के आरपीएससी द्वारा तय किए गए उत्तर को चुनौती देते हुए कहा कि उनका उत्तर सही है और एनसीईआरटी की किताबों में भी यही उत्तर है। इसके बाद हम आपको एक पत्रिका की न्यूज़ का एक और प्रूफ हम आगे इस वीडियो में आपको दिखाएंगे, तो आप वीडियो को देखते रहिए। इसलिए आरपीएससी ने जो उत्तर सही माना है वह गलत है। अदालत ने पूर्व मामले में सुनवाई करते हुए एक्सपर्ट कमेटी को प्रश्न के विवादित उत्तर का सही उत्तर तय करने का निर्देश दिया था। अब इसके बाद हम पत्रिका में जो न्यूज़ मुझे मिली है उसके बारे में आपको जानकारी देते हैं। ये पत्रिका की वेबसाइट है, अब यहाँ आप देख सकते हैं। राजस्थान एलडीसी भर्ती 2013 एलडीसी भर्ती के प्रथम चरण का परिणाम दोबारा जारी होगा। और जैसा कि हमने आपको कल वाले वीडियो में जो जानकारी दी थी कि इंद्रधनुष के रंग को लेकर जो राजस्थान लोक सेवा आयोग का जो उत्तर कोर्ट ने गलत माना है, उसका उत्तर हरा रंग को सही मानते हुए पुनः परिणाम जारी करने को कहा है। और पूजा शर्मा और अन्य की याचिकाकर्ताओं पर ये आदेश दिया है। और इसमें आगे जो जानकारी दी है उसमें सबसे महत्वपूर्ण यही बात है कि कोर्ट ने इस पर हरे रंग को सही मानते हुए प्रथम चरण की परीक्षा का पुनः परिणाम जारी करने को कहा। साथ ही इसी परिणाम के अनुसार द्वितीय चरण की परीक्षा कराने को कहा। मतलब जो विद्यार्थी इसमें जिसका रिज़ल्ट जो रिवाइज होगा, और कुछ विद्यार्थी ऐसे भी होंगे जो कि अब मेरिट में नए विद्यार्थी जो है शामिल होने वाले हैं और उनका टाइपिंग टेस्ट कराने की भी कोर्ट ने आदेश दिए हैं। तो उनका जो टाइपिंग है वो दोबारा टाइपिंग टेस्ट होगा यहाँ पर। और 36% अंक है वो लाना अनिवार्य है। ये इससे संबंधित न्यूज़ हमने आपको पहले वीडियोस के माध्यम से दे दी थी। और यहाँ पर और कुछ अलग इन्फॉर्मेशन है नहीं, बाकी सब वही बातें हैं। इस प्रकार से परिणाम है जो दोबारा जारी होने वाला है। और जो विद्यार्थी जो इसकी कट ऑफ के आसपास हैं तो और उन्होंने अगर हरा उत्तर प्रश्न ओएमआर शीट में वही ऑप्शन भरा है तो उनके मेरिट में आने की संभावना है दोबारा जो भी रिज़ल्ट जारी होगा। और इसके बारे में आपकी जो भी क्वेश्चन डाउट है आप उसको हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कमेंट्स बॉक्स के माध्यम से। और इसी तरह की जानकारी हम आगे भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से देते रहेंगे। थैंक यू, धन्यवाद।